BBM से कि हम कम दे मरे सारी की चिया पे चाव तो ढांडी होती भाल आधा पी चाहती रहा पता नहीं क्या जी खाएंगे कुत्ते वाली खाएंगे या डटिया वाली क्या है BBM शी तू अल्लाह सकती सुखी जो है और सानू क्या उन बजे हे बीबी अल्लाह दी रहमत है सुखिया तू कैसा खावन पीवन दिया है त्यादी करो तो जेरी शाया वे तब पी पे वे साया कनो चमना खा बानी है मेरे को ढांडे को खा के तई पे साहब की डॉक्टर के मैं गई हम ढांडिया का खा कर फिर अब चल चित्ती थी मैं तेरे जरासीम तेरे खान गालन मेरे पाए को फपी गए ढांडे नहीं मेरा पाए खा गिराते मैं बता के ढांडे खा के दे मन निकलते फेफड़ा तेरे बाहर थू आप ही रहे वे न्याय एक पुट्ठा चीज़ ना खाता करो पुट्ठा चिंता का जिना को देरी से आया बुगली पे आएगा अब बीबी फास्ट चीज़ खराब ना कर भेड़ पिला लड़ गए वे मैं पू पेके में ढाल से क्या सोचे था पर थम हाँ यार के वहाँ पर हम पता मैं मर दिया मैंने जेंद निकाल दिया पानी रख कर इलाज में मेरा सिरप चावा सीरा और कहीं नहीं पे हो डॉक्टर तो देंगे और फिर तो सब भेड़ बिला को देख सी जान छूसी काल में नवा खेल जाया और फिर तेरी पीती पे ये पूरी बोतल पी गए अब ये तू डॉक्टर दे दिए जे रसी वाला तुम चाह रहे नहीं पता खान कला डाली कोई भी चीज डाला चाह रही थी पर तू फलाऊ मत पिया हो कुछ सिरप साथ ही डॉक्टर फोन देता बुढ़ो है बुढ़े से आप पीते मार धोप दे आप है जो आगे खांग नहीं छुड़े नहीं वाला पैर बुझाते तो पास हमार ये तभी पानी ना घोट देती जब हम होगा नहीं क्या अंदर पता साडे डॉक्टर को और आमू तो ठुकान जा पेंसाता यहाँ केरे डॉक्टर को सजी बात डॉक्टर जरा काकानी साहब की जरा 3 रुपए गिंदे ये मनूस को सजा वो मैं गरा पानी का दे मैं गरा नहीं करा जा तक तलों को पता नहीं लगता तब तो मैं कहीं को सजा ही को साकी को जगह डॉक्टर है चंगे तरीके से मेरे किते तो को सस्ती दवाई देना तो को एहतियात देना बेइज्जती करना को ना दे नहीं तो डॉक्टर दी हुन मेरे को खंदा क्या खानी तू बोतल पीदा खड़ा माल्टे खंदा खड़ा रो पींदा पिया सुभान अल्लाह मौसम डिठी सर्दी ने मौसम में तू इन्ने चीज को परहेज कर को बोतल पीना खड़ा ठट्टे चीज़ ना खा तले चीज़ ना खा कुछ एहतियात किया करो तू भी क्या गंदी गणी काका मैं तो तुम्हें जेनी चीज करनी तू तो मेरे फिर रुके ना कनी राव ना पी बोतल ना पी तू तो पारू कर चौक दे तबे ना खना में आप बात रखे ने वे सापू रुके ने वे